छोटे गमले से उसको नए और बड़े गमले में शिफ्ट करेंगे ताकि वो एक सुंदर लुक लेके आ सके। इसके पहले नीचे वाली डंडियों को तोड़ देंगे। हाँ, अब इसको इसके बीच में हम फिक्स करेंगे कुछ इस तरह से। और ये वाला जेड प्लांट भी हम निकाल लेंगे अपना। ये जैसे आप देख रहे हैं मैंने पहले छोटे प्लांटर में लगाया था, अब मैं इसको बड़े प्लांटर में फिक्स कर रही हूँ ताकि इसकी लुक को चेंज कर सके और ये एक अच्छी शेप में आगे बढ़ सके।